तुम लोग को मरीन एनिमल्स अच्छा लगते हैं? हमको एकदम अच्छा नहीं लगते, पता है क्योंकि तुम लोग को पता है ना कि इन लोग की वजह से प्लास्टिक बैन हो रहा है। कोई साला टर्टल अपना नाक में स्ट्रॉ घुसा लिया। एक आर्टिकल पढ़ा कि डॉल्फिन्स, पता है ना, डॉल्फिन्स आर एज इंटेलिजेंट और मोर इंटेलिजेंट देन ह्यूमन। हाँ, फिर अगला दिन एक आर्टिकल पढ़ा, डॉल्फिन 8 कॉन्डोम डाइड। साले ये किया तू अपना इंटेलिजेंस के साथ। हम बोले प्लास्टिक खिला के नहीं, प्लास्टिक में भर के मारो सालों को।